अरे ये देखो बच्चों, अरे ये दोनों तो विदेश की लड़की है, लेकिन ये इंडिया किस लिए आए हुए हैं? अरे चलो बच्चों हम लोग पता करते हैं। अरे ये देखो बच्चों, इस वाले डंपर गाड़ी में तो चनाचूर पैकेट लोडिंग है। अरे भाई साहब, अरे देखो बच्चों, अरे लगता है ये लोग हमारे इंडिया से चनाचूर पैकेट और बिस्कुट पैकेट लेके जाने वाले हैं अपना विदेश के लिए। अरे ये देखो बच्चों, इस वाले डंपर गाड़ी में तो सरफ पैकेट लोडिंग है। अरे ये देखो बच्चों, इस वाले डंपर गाड़ी में तो कुरकुरे पैकेट लोडिंग है। अरे भाई साहब, अरे घोई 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 घोई, चल मेरे जीप गाड़ी, चल मेरे जीप गाड़ी। अरे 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 डंपर गाड़ी भी जा रहा है। ये देखो बच्चों, हमारे इंडिया से इन लोग कितने सारे चनाचूर पैकेट लेके जा रहे हैं अपने विदेश के लिए। ये देखो बिस्कुट पैकेट भी लेके जा रहे हैं। अरे जाओ जाओ जाओ, ठीक है ना। ये देखो सरफ पैकेट भी लेके जा रहे हैं। अरे घोई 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 घोई, अरे चल मेरे डंपर गाड़ी, चल मेरे कुरकुरे गाड़ी, अरे चल मेरे डंपर गाड़ी, चल मेरे पापड़ी गाड़ी। अरे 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 रुको रुको रुको, अरे अरे आगे देखो आगे देखो। अरे ये देखो बच्चों, अरे ये लोग तो बड़ा वाला डंपर गाड़ी लेके आए हुए हैं हमारे इंडिया से ले जाने के लिए। ये देखो बच्चों, इतना बड़ा डंपर गाड़ी। अरे तुम लोग आगे बढ़ो, ठीक है ना, हमारे चनाचूर वाले गाड़ी को आने दो। अरे वाह, घोई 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 घोई, चल मेरे ट्रैक्टर गाड़ी। अरे डंपर गाड़ी है ये तो। अरे चलो चलो भाई, हम लोग बड़े वाले डंपर गाड़ी में हमारा चनाचूर पैकेट लोडिंग कर देते हैं, ठीक है ना बच्चों। ये देखो, ये तो चनाचूर पैकेट है, मीठी वाला चनाचूर पैकेट। अरे बच्चे लोगों को ये वाला बहुत पसंद है, ये वाला चनाचूर। अरे वाह, ये देखो मैंने लोडिंग कर दिया। अरे तुम आगे भागो, ठीक है डंपर गाड़ी, फिर मिलेंगे हम लोग। अरे घोई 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 घोई, अरे ये तो अरे 2-in-1 वाला बिस्कुट लेके आ रहा है। अरे चलो चलो, इसको भी हम बड़े वाले डंपर गाड़ी में रख देते हैं, ठीक है ना बच्चों। ये देखो, अरे इंडिया से हमारे कितने ही सारे सामान लेके जा रहे हैं विदेश की लड़कियां। अरे वाह, थैंक यू थैंक यू। अरे पैसा दोगे तब ना मैं तुम्हें लेके जाने के लिए दूंगा। अरे वाह, ये देखो मेरी गोल्ड वाला बिस्कुट भी लेके जा रहे हैं। अरे वाह, मेरा ये तो फेवरेट बिस्कुट है। जाओ जाओ हैवी ट्रक, तुम भी आगे भागो, ठीक है ना। अरे घोई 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 घोई, ये देखो बच्चों, अरे ये तो सरफ पैकेट लेके आ रहा है। अरे रुको रुको, चलो बच्चों, इसका भी हम लोडिंग कर देते हैं सरफ पैकेट। अरे वाह, ये देखो, इसमें तो कितना बढ़िया कपड़ा साफ होता है बच्चों। अरे तुम भी आगे भागो, ठीक है डंपर गाड़ी। अरे घोई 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 घोई, अरे अरे कुरकुरे पैकेट। अरे रुको रुको रुको, अरे ये तो कोड़कोड़ी वाला पैकेट है। चलो बच्चों, हम कोड़कोड़ी पैकेट को भी रख देते हैं हमारे डंपर गाड़ी में। अरे जाओ जाओ, खाली वाला गाड़ी, ठीक है ना। अरे वाह, ये देखो बच्चों, अरे ये तो विदेश लेके जा रहा है इतने सारे खजाना को। अरे घोई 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 घोई, अरे अरे डंपर गाड़ी रुको रुको रुको, अरे तुम्हारा टोकरी आगे में है। चलो बच्चों, इसमें हम टोकरी में रख देते हैं। ये देखो, हमारे पास तो कितने सारे खजाना हो गए। अरे ये कौन है? अरे लगता है ये चोर है भाई साहब, ब्लू कलर का चोर हमारे खजाना को चोरी करने के लिए जा रहा है। अरे इसे कोई पकड़ो यार। अरे पुलिस पुलिस कहाँ हो? अरे चोर को पकड़ो। अरे भाई साहब, ये देखो बच्चों, अरे ये तो बिस्कुट उठा रहा है। अरे लगता है ये हमारा सभी खजाना को यहाँ से लेके भाग जाएगा यार। अरे पुलिस पुलिस, चोर को पकड़ो यार, कहाँ हो पुलिस? ये देखो, हमारे कोड़कोड़ी को भी उठा लिया इसने तो। ये देखो, हमारे चनाचूर पैकेट को भी ये उठा लिया भाई साहब। अरे अरे चोर को पकड़ो यार। अरे चोर कहाँ भाग रहे हो? अरे रुको रुको, अरे ये विदेश की लड़की का है सामान। अरे ये देखो बच्चों, अरे यहाँ पे तो मोटू राजा है। ये देखो, यहाँ पे टकला सेठ भी है, यहाँ पे मोटी रानी भी है। अरे देखो बच्चों, यहाँ पे मोटा राजा भी है। अरे भाई साहब, हल्क भाई भी है। अरे तुम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हो? अरे लगता है चोर राजा ने इन लोग को खिलाने के लिए चोर किया है भाई साहब। अरे चोर राजा तो कितना प्यारा चोर राजा है। अरे चलो चलो, एक एक करके हम बांट देते हैं सभी खजाने को, ठीक है। अरे ये वाला कौन लेगा? अरे इस वाले को मोटी रानी को देते हैं। ये वाला इसका बहुत बड़ा खजाना खाएगा ये तो। अरे ये देखो बच्चों, ये 2-in-1 वाला बिस्कुट तुम लड़की ले लो, ठीक है ना। ये वाला एक तो ले लो टकला सेठ तुम, ठीक है। अरे तुमको नहीं मिला? अरे यहाँ पे हल्क भाई क्या कर रहे हो? तुम भागो यहाँ से, मैं तुम्हें खजाना नहीं दूंगा, ठीक है ना। अरे घोई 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 घोई, चल मेरे ट्रैक्टर गाड़ी। अरे अरे रुको रुको रुको, और भी बहुत सामान यहाँ से लेके जाना है हमें, ठीक है ना। ये देखो बच्चों, ये तो बटर बेक वाला बिस्कुट पैकेट है, खाने में बड़ा टेस्टी लगता है। अरे वाह, अरे चलो चलो, इस वाले पैकेट को भी लोडिंग कर देते हैं। ये देखो, मेरी गोल्ड वाला बिस्कुट। अरे वाह, कितना प्यारा प्यारा बिस्कुट है ये तो। अरे घोई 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 घोई, चल मेरे ट्रैक्टर गाड़ी, चल मेरे ट्रैक्टर गाड़ी। अरे रुको रुको रुको, अरे अरे सभी खिलौनों बांट दो तुम, ठीक है ना। अरे खिलौना नहीं है, ये बिस्कुट है भाई साहब, तुम क्या बोल रहे हो? अरे चलो चलो, अरे ये देखो, अरे ये किसको चाहिए ये वाला बटर बिस्कुट? अरे तुमको चाहिए लड़की? अरे ये वाला मोटी रानी को दे देते हैं बच्चों, ठीक है ना। मोटी रानी ज्यादा खाती है। ये देखो, तुम्हें तो भाई बहन तुम लोग खा लेना टकला सेठ, और ठीक है ना। अरे घोई घोई घोई, जाओ जाओ, तुम भी और सामान खजाना लेके आओ, ठीक है ना ट्रैक्टर गाड़ी। अरे अरे रुको रुको, अरे भाई साहब चलो चलो, हम चनाचूर पैकेट को भी लोडिंग कर देते हैं, और इसका सारे खजाना को यहाँ से चुरा के ले चलते हैं बच्चों, ठीक है ना। ये देखो बच्चों, हमारे ट्रैक्टर गाड़ी में लोडिंग हो रहा है। ये देखो, सरफ पैकेट भी लोडिंग हो चुका है। अरे वाह, इतने सारे सामान ये तो पूरा खत्म कर दिया यार। अरे भाई साहब, विदेश की लड़की अभी यहाँ पे क्या लेके जाएगी इंडिया से? अरे तुम तो सारे सामान को चोर कर दिए यार।
अरे लेकिन कोई बात नहीं, अरे तुम तो धर्म का काम कर रहे हो, ये देखो। अरे चलो चलो इन लोग को हम दे देते हैं सरफ पैकेट भी। अरे बच्चों, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो, ठीक है ना बच्चों। आज के लिए इतना ही, बाकी हम लोग कल मिलेंगे बढ़िया वीडियो के साथ, ठीक है ना। तुम लोग लाइक करना और सब्सक्राइब करना।